हे एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही क्विक और टेस्टी रेसिपी पेपर रसम। वीडियो के एंड में सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स डालने वाले हैं, एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं रेसिपी। तो यहाँ पे कुछ मसाले लिया है हमने। जीरा 1 टेबलस्पून, साबुत काली मिर्च 1 टेबलस्पून, साबुत धनिया 1 टेबलस्पून, आधा टीस्पून मेथी दाना, गार्लिक लिया है मैंने 10। इन सबको ग्राइंडर में डाल के कोर्स ड्राई करें, पाउडर मत कीजिएगा। 50 ग्राम्स टमाटर लिया है, पानी निकाल के साइड में रख लीजिए। 2 ग्लास पानी डाल के इमली का पानी निकाल लें और साइड में रख लें। इंग्रेडिएंट्स के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक करें। रिफाइंड ऑयल लिया है 3 टेबलस्पून। तेल को थोड़ा गर्म होने दें। 3 लाल मिर्च को कट करके डाल दें। लाल मिर्च को आधा मिनट के लिए सौटे करें। उसके बाद हैंडफुल ऑफ करी लीव्स डाल दें। कड़ी पत्ता को 1 मिनट के लिए अच्छे से सौटे कर लें। पहले ग्राइंड किया हुआ मसाला पाउडर डाल दें। देखिए मैंने बिल्कुल पाउडर नहीं किया है, कोर्स ग्राइंड किया हुआ है। आप भी इसी तरह ग्राइंड करें ताकि रसम में बढ़िया फ्लेवर मिले। ये सारे मसाले को तेल में 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करें। कलर चेंज हो चुका है, बढ़िया से फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें डाल देते हैं टमाटर। एक टमाटर को बारीक कट करके डाल दें। टमाटर को 3 से 5 मिनट तक अच्छे से कुक होने दें। टमाटर सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें डाल देते हैं 1 टेबलस्पून सॉल्ट। अगर आपको सॉल्ट कम लगे आप अपने हिसाब से डालें। रेसिपी के एंड में हम सीक्रेट इंग्रेडिएंट डालने वाले हैं, तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। सारे मसाले अच्छे से कुक हो चुके हैं। अब इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें। आप मुझे इंस्टाग्राम आईडी पे भी फॉलो कर सकते हैं। टमाटर भी एकदम गल चुका है। अब इसमें डाल देते हैं टैमरिंड जूस। 50 ग्राम्स टैमरिंड लिया है। 2 ग्लास पानी डाल के जूस निकाल के साइड में रख लिया है। अब वो पानी हम इसमें डाल देते हैं। इमली का पानी डालने के बाद 5 मिनट के लिए अच्छे से कुक होने दें। 1 ग्लास पानी डाल दिया है इस पॉइंट पे। सारे इंग्रेडिएंट्स को एक बार अच्छे से मिला लें। मानसून सीज़न आ चुका है। अगर आपको कोल्ड या कॉफ है या फिर इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, आप ये रसम ज़रूर ट्राई करें। ये रेसिपी बहुत ही इजी है, कम इंग्रेडिएंट्स के साथ ही बहुत ही जल्दी बन जाता है। एक बार चला के कवर करके 5 मिनट तक अच्छे से कुक कर लें। एक उबाल आने तक अच्छे से कुक कर लें। देखिए जी उबाल आ चुका है। अब इसमें डाल देते हैं फाइनली चॉप्ड धनिया पत्ता। धनिया डालने के बाद इस तरह चला लें और बढ़िया उबाल आने दें। ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई करें। अगर आपने ये रेसिपी ट्राई किया हुआ है, कमेंट करना ना भूलें। देखिए बढ़िया उबाल आ चुका है। एक बार अच्छे से मिला लें और गैस ऑफ कर दें। फ्लेम ऑफ करने के बाद हम डाल देते हैं सीक्रेट और मेन इंग्रेडिएंट। 1 टेबलस्पून गुड़ ऐड कर दें। गुड़ को घिस के डाल दें। फ्लेम ऑफ करने के बाद गुड़ हम इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि इसका टेस्ट बदल जाएगा। गर्मा गर्म रसम रेडी हो चुका है। राइस के साथ ज़रूर टेस्ट करें। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।